हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय माय न्यू वीडियो। सो दोस्तों, आज के अपने चैनल आपके अपने चैनल साहिल टेक्नोपीडिया के चैनल के ऊपर आप सभी का स्वागत है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को जो है वीडियो पसंद आएगी। तो दोस्तों आज मैं करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग MI की डाटा केबल की। दोस्तों मैंने ऑनलाइन ही ऑर्डर करा है, इसको Xiaomi कंपनी से मंगवाया है। तो चलिए दोस्तों, इसको अभी ओपन करते हैं और पूरा दिखाते हैं आपको। सो गाइस, देख सकते हो आप Xiaomi की जो है क्या है, इन्होंने टाइप सी और UN में मतलब वैसे तो दोस्तों 400 रुपये की है, पर मुझे ऑनलाइन पड़ी 219 रुपये की। तो गाइस यार, यहाँ सर का घाट मम्मी की जो होती है डाटा केबल, मैंने उसको परचेज़ करा था ऑफलाइन, तो वो बहुत सही नहीं निकली। उसको फ़ोन में चार्जिंग करते हैं तो वो मतलब फास्ट नहीं हो पाती, उसमें ऐसा हो जाता है कभी कभी। पर अभी देखते हैं, इसमें नई लाई गई है, मतलब नई मंगवाई थी, तो अभी इसको देखेंगे हम। केबल आ चुकी है, डाटा केबल इतना का बॉक्स था। तो अभी इसको ओपन कर लेते हैं। इसमें सील साल वगैरह लगी हुई दोस्तों, पक्की बिल्कुल। सो गाइस, देख सकते हो इसमें और कुछ नहीं है, दिखाई दे रहा है। तो गाइस ये निकली हुई है ये दोस्तों, एक वाला टाइप सी है। और इसको खोल के यहाँ पर जो है इसको माइक्रो USB बना सकते हैं। इसको भी थोड़ा जोर लगेगा यार, क्या इससे खोलने इसको। सो गाइस देखिए, ये भी खोल चुकी है यहाँ से। एक जो है सिंपल है और दूसरी जो है बिल्कुल टाइप सी है। तो गाइस यार, ऐसी थी जो हमारी Xiaomi कंपनी से निकली हुई डाटा केबल। बहुत लंबी भी नहीं, ज़्यादा मतलब 100 सेंटीमीटर के करीब है दोस्तों। अगर आप सभी को एक अनबॉक्सिंग पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल पर नए हो तो।